तो गाइस हमने एक्टरों को करोड़ों रुपए लेके एक्टिंग करते हुए देखा ही होगा। तो गाइस आज देख लीजिए 150 रुपए वाली एक्टिंग। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? ये लड़की कहाँ चली गई? अभी तो यहीं से गई थी। तो गाइस इसको पुलिस वाली कौन बना दिया? गाइस इसको बगल में खड़ी हुई चोर नहीं दिख रही है। जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। कटरीना मैम, आप यहाँ कहीं सूट चला है क्या आपका? धीरे बोलिए, धीरे बोलिए। तो गाइस एक होता है ब्रेन रॉट और ये है ब्रेन रॉट प्रो मैक्स। गाइस वो लड़की अपने मुंह पे कटरीना कैफ का फोटो लगा ली तो इसको कटरीना कैफ दिखने लग गई। अच्छा वो लड़की भगवान का फोटो नहीं लगा ली, वरना ये तो उसको पकड़ने की जगह उसका पैर पकड़ लेती। तो गाइस आपको भी ऐसे ब्रेन रॉट वीडियो नहीं पसंद है तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर देना।